तो हेलो गाइस, टेक्निकल वाला यूट्यूब चैनल पर आपका सबका स्वागत करता हूँ। तो ठीक है, मेरे पास ये जो आज एम्पलीफायर देख पा रहे हो, ये 100 वाट एम्पलीफायर है। मैं आपको टेस्टिंग के लिए, इस ड्राइवर बोर्ड को टेस्टिंग के लिए आपको दिखा रहा हूँ एक पेयर ट्रांजिस्टर लगा के। तो यहाँ पे मैंने पावर ट्रांजिस्टर लगाया हुआ है, ए 1941 और C5198। ये तो शिवा का ओरिजिनल ट्रांजिस्टर है। और यहाँ पे पावर सप्लाई के लिए मैंने यूज़ किया है 40040, ठीक है। और ये कैपेसिटर वगैरह है, फिल्टरिंग कैपेसिटर। और यहाँ पे है हमारा मेन ड्राइवर बोर्ड। और यहाँ पे मैंने ऑडियो सिग्नल देने के लिए एक ब्लूटूथ मॉड्यूल का यूज़ किया है। तो एम्पलीफायर में एक सॉन्ग को प्ले करके आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो इसके पहले मैं दिखाऊंगा, ये जो है हमारा 12 इंच का सिंगल टॉप है, 200 208 का। इसको मैं आप लोगों को टेस्टिंग करके, ये मैं हर वीडियो में दिखाता हूँ, इसको मैं टेस्टिंग करके दिखाऊंगा इस 100 वाट एम्पलीफायर में। तो वीडियो को देखते रहिए। तो मैं एक सॉन्ग को प्ले कर लेता हूँ, उसके बाद आप लोग देखिए। इस मशीन का पावर बहुत ही अच्छा है और साउंड तो क्लियर ही है और बेस भी अच्छा है। तो इसमें मैं रिकमेंड करूँगा आप लोग 5 पेयर ट्रांजिस्टर लगाइए आउटपुट में, और 50 050 10 एम्पियर का ट्रांसफार्मर यूज़ कीजिए, तो बहुत ही अच्छा होगा। तो मैं फिलहाल के लिए टेस्टिंग के लिए दिखा रहा हूँ एक पैटर्न। तो इसका साउंड बहुत ही अच्छा है। तो आप एक होम पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कभी नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो का अच्छा लगे तो एक लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना।